हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम आपको खांसी के लिए एक होम रेमेडी बताने वाले हैं। ये आप कोई सी भी खांसी में ले सकते हैं। तो हमने सबसे पहले अदरक को पीस के छन्नी से छान के उसका जूस ले लिया है। तो हम इस अदरक के जूस में 1 चम्मच हनी का ऐड कर देंगे। फिर इसके बाद इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये रेडी हो चुका है। आप इसे दिन में 3 बार ले सकते हैं। आप इसे सुबह, दोपहर और रात में सोने से पहले 1-1 चम्मच अगर लेते हैं तो आपकी खांसी 3 दिन में चली जाएगी। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसको लाइक ज़रूर करें। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिए। इससे आप मेरी कोई वीडियो मिस नहीं करेंगे।